आप क्या कहना चाहते हैं ब्लिज़ार्ड के बारे में? यहाँ पर बर्फ का तूफान आने वाला है, शायद आप दुआ कुछ करना चाहते हैं? हाँ, कीजिए। अब ब्लिज़ार्ड को खस करना है। हाँ, और बोलिए कुछ। क्या उनने आपको कुछ तकलीफ पहुंचाई नहीं। ब्लिज़ार्ड ने? हाँ, क्या किया उनने? उनने मुझे मारा था। हाय हाय, फिर आप कैसे बच गए? मैंने अलमे को बोला, वो मर गया। मर गए ब्लिज़ार्ड? हाँ। अब आप और मारना चाहते हैं ब्लिज़ार्ड को? हाँ, कैसा मारना चाहते हैं? चाकू से। ठीक है भाई, कोई बात नहीं, अल्लाह जल्दी करेगा कुछ। ठीक नहीं चलती है। नहीं होता है कैसे?